Hello students, how are you all? I hope you all are fine, fit and healthy. Welcome to our English session. Today we are going to start a new chapter, chapter number 7, The Unbreakable Marie Kondo. Okay, this is from English Treasure textbook. So here, have you heard the name Marie Kondo? Yes, you may heard. She is our boxing or a boxing champion or a boxer. Okay, she has won many gold medals, okay, for India. So this is the chapter name, the Unbreakable Marie Kondo. Okay, so what do you mean by unbreakable? Which cannot be broken. Okay, so this lady Marie Kondo is unbreakable, means she is very strong with his body and mind, okay, which anyone cannot break. She is very very strong lady. Okay, so this is the picture of Marie Kondo. She was winning a gold medals and many medals, we will know further. Okay, so as we know that she Marie Kondo was her name in the world is known by a boxer. Okay, वो एक boxing champion थी और वो boxer बोलते हैं उसे. Okay, और वो एक humble coming from a humble background, means बहुत poor और बहुत genuine person उनके उसके घर वाले थे. ओके, वो ऐसे बहुत हम्बल फैमिली से आती थी. ओके, शी नो द कंडीशन ऑफ हर फैमिली एंड अकॉर्डिंग टू दैट शी वॉज डूइंग हर थिंग्स. ओके, एंड शी वेंट टू विन द वुमेन्स वर्ल्ड एमेच्योर बॉक्सिंग चैंपियनशिप 5 times. 5 बार वो वर्ल्ड वुमेन चैंपियनशिप जीती थी. एमेच्योर का मतलब दैट शी इज इंटरेस्टेड इन गेम ओनली, नॉट इन फॉर मनी. ओके, जो हम कभी कभी गेम खेलते थे, ऑब्वियसली वी वॉन द कैश प्राइज, मनी प्राइज ऑल्सो, बट शी इज इंटरेस्टिंग ओनली फॉर द गेम. एक्टिविटी पे ही ज्यादा इंटरेस्ट था उसका. ओके, एंड शी ऑल्सो द ओनली वुमेन टू won a medal in each of the 6 world championship in which she participated. 6 बार जो championship participate की, वो पहली world woman थी जो medal लाई थी. Okay, and she was the first Indian woman boxer. जो 2014 में Asian Game Incheon World Korea में हुआ था, she was the first Indian woman to win that game. Okay. Marie Kondo was born on 1st March 1983 in Manipur. Her father Mangti Tonpa Kondo and mother Mangti Akham Kondo worked as laborers in agriculture field. Marie's early education was done in Moirang. She later moved to Imphal, the capital of Manipur, where she completed her schooling and did her graduate from Churat Chanpur College. Okay, Marie always wanted to be a boxer. In an interview, she said that her parents wanted her to be educated, but she was only interested in sports. She would often be the only girl playing with boys on the field. The boys would sometimes try to avoid playing with her. They would tell her to go home and complete household chores, but she would fight with them to let her join in. So Marie Kondo, when she was born, is 1983, 1st March in Manipur. Her father and mother was a laborer in the agriculture field. Okay, उसके पास, they are were farmer. They have a agriculture field where crops are grown. तो वो एक छोटे से family से थी. Okay, and उसकी एजुकेशन मोइरंग में हुई थी. एंड लेटर वो सब कहाँ गए थे? कैपिटल ऑफ मणिपुर, इम्फाल दे वेर
move on. Okay, then where she completed her schooling, graduate in Churachandpur College in Manipur. Okay, Mary always wanted to be a boxer. वो boxer ही बनना चाहती और वो एक interview में उसने बोला कि उसके parents नहीं चाहते थे कि वो boxer बने और वो क्या चाहते थे? Her to be educated. एक पढ़ लिखे एक पढ़ा लिखा इंसान उसके पेरेंट्स से बनना चाहता पर वो क्या बनना चाहती थी? एक बॉक्सर बनना चाहती. ओके, एंड शी वाज ओनली इंटरेस्टेड इन स्पोर्ट्स. और वो क्या करती थी? शी वुड ऑफन बी ओनली द गर्ल. वो गर्ल कभी वो हमेशा बॉयज के साथ फील्ड में खेलते रहती थी. ओके, और बॉयज क्या बोलते थे कि आप जाओ घर के काम करो और यहाँ पे मत आओ. ओके, एंड गो एंड डू द केओस मींस डू द हाउस होल्ड वर्क, बट वो लड़ के वहां पे खेलती थी उनके साथ. ओके, इन 2000 मैरी स्टार्टेड ट्रेनिंग अंडर एम निर्जित सिंह हु वॉज द मणिपुर स्टेट बॉक्सिंग कोच एट इम्फाल. शी सून स्टार्टेड विनिंग नेशनल एंड इंटरनेशनल अवार्ड एंड टाइटल्स. व्हेन शी स्टार्टेड बॉक्सिंग मैरी केप्ट it a secret from her parents. It was only when her photograph appeared in the newspaper that she confessed to them that she was a boxer. She knew that her parents did not want her to take up a sport that could lead to serious injuries. So in 2000 Mary M. Najit Singh se training leti hai jo Manipur state boxing coach. ओके, यहाँ पे मणिपुर इम्फाल में. एंड शी सून स्टार्टेड विनिंग. क्या करती है जीत वो खेल ट्रेनिंग लेती है एम निर्जित सिंह से. ओके, एंड शी उसके बाद वो पार्टिसिपेट करती है और नेशनल इंटरनेशनल अवार्ड एंड टाइटल्स भी लाती है. ओके, एंड व्हेन शी स्टार्ट बॉक्सिंग मैरी केप्ट द सीक्रेट टू हर पेरेंट्स. वो अपने पेरेंट्स को कुछ नहीं बताती कि वो बॉक्सिंग करती है, नेशनल इंटरनेशनल गेम जीतती है. ओके, पर उनको कहाँ से उनके पेरेंट्स से पता चलता है? तो पेरेंट्स को कहाँ से पता चलता है? एक न्यूज़पेपर में फोटोग्राफ आता है तब उसे पता चलता है कि वो एक बॉक्सर है. ओके, तब तक वो उसे छुपा के रखती है अपने पेरेंट्स से. ओके, बट फॉर अ गुड कॉज. अभी हम सब छुपा के अपने पेरेंट्स से रखें कुछ भी करेंगे दैट वॉज नॉट गुड, बट दिस वॉज द काइंड एंड अ गुड जेस्टर बिकॉज वो अपने उसके पेरेंट्स पुअर फैमिली से, वो पुअर फैमिली से तो वो उस बॉक्सिंग के लिए कोई अलाउड नहीं करेगा. और वो ऐसे पेरेंट्स से सोचते थे कि स्पोर्ट्स में जाने से इंजर्ड हुआ वो, शी इज अ गर्ल, अगर उसे इंजर्ड हुआ कहीं पे लगा तो शी मे बी इंजर्ड एंड उससे हु विल मैरी है, ऐसा ही सोच होता है सबका. ओके, तो इसीलिए मैरी कॉम को वो स्पोर्ट्स में नहीं भेजना चाहते. ओके, इन 2001 शी केम सेकेंड इन द वर्ल्ड वुमेन्स वर्ल्ड एमेच्योर बॉक्सिंग चैंपियनशिप हेल्ड इन द USA एंड इन 2002 शी केम फर्स्ट इन द सेम इवेंट हेल्ड इन टर्की. It is the title she has also won in 2005, 2006, 2008 and 2010. She also won the Asian Women's Boxing Championship and Women's World Cup and numerous other titles. In 2001, she was the second, okay, wo 2001 second mein World Amateur Boxing Champion jo USA mein held hua tha, wo second aayi. Okay, and 2002 mein वो फर्स्ट आई सेम इवेंट में इन जो कहा हुआ था टर्की में. ओके, एंड इट इज द टाइटल शी हैड आल्सो वोन 2005, 6, 7, 8, 10 में भी शी आल्सो वोन द एशियन वुमेन बॉक्सिंग चैंपियनशिप. ओके, एंड वुमेन्स वर्ल्ड कप एंड मेनी अदर टाइटल्स इन दैट टाइम. एट At the 2012 London Olympics, she fought skillfully and made India proud by winning a bronze medal.
This was followed by a gold medal at the Asian Games in 2014 at Incheon, South Korea. After she had won the title, she said, "I want to give this medal to my country." In 2012 in London Olympics, okay, वो अपना सारा बॉक्सिंग की स्ट्रेंथ पावर लगा के वो क्या करती है, इंडिया के लिए एक प्राउड मोमेंट लाती है. वो क्या जीतती है, शी वोन अ ब्रॉन्ज मेडल. ओके, एंड आफ्टर दैट दैट वॉज फॉलोड इन द सेम ईयर 2012. ओके, शी वोन अ गोल्ड मेडल. शी वोन अ गोल्ड मेडल एट द गोल्ड मेडल जीती है एशियन गेम्स में 2014. ओके, इन दैट साउथ कोरिया. आफ्टर शी हैड वोन द टाइटल, वो द टाइटल जीतने के बाद क्या बोलती है, आई वॉन्ट टू गिव दिस मेडल टू माई कंट्री. शी वॉन्ट टू डेडिकेट दिस मेडल, शी वॉन्ट टू गिव दिस मेडल टू द कंट्री, मीन्स इंडिया. ओके, मैरी हैड टू मेक अ न्यूमरस पर्सनल sacrifices to reach her goals. When she was once asked by a reporter what the lowest point in her life had been, she said that it was when she had to leave her 1 year old twins to go to the camp and train for many months. She could not even afford to buy an air ticket to fly back to Manipur to meet her children. She would miss them every day. Mary's victory at Incheon came after she took a break to have her third child. So Mary Kom ने बहुत सारे medals, titles win किए, बस उसकी personal sacrifice क्या है, sacrifice to जो sacrifice उसने दिए, Mary Kom ने दिया अपने गोल के लिए, तो वो क्या है, वो एक रिपोर्टर ने उसे पूछा कि दैट व्हाट वाज द सैक्रिफाइस, व्हाट वाज द लोएस्ट पॉइंट व्हेन यू हैव वोन द मेनी, व्हेन यू हैव वोन मेनी टाइटल, जब आपने इतना सारा जीता तो क्या है वो लोएस्ट पॉइंट आपके लाइफ में. ओके, तो वो बोलती है जब मेरे एक साल के ट्विंस बच्चों को छोड़ के मैं कैंप गई थी. ओके, और बहुत महीनों के लिए ट्रेनिंग लेने के लिए, और मेरे पास पैसे भी नहीं थे कि एयर टिकट के मैं फिर से आऊं और अपने बच्चों से मिलूं. ओके, और बहुत सारे एंड मेनी विक्ट्री शी वोन इन इंचेस. ओके, तो वो जब इतने सारे मेडल जीते उसके बाद उसने ब्रेक लिया फॉर टेक टू हैव अ थर्ड चाइल्ड. ओके, सो हाउ मेनी चिल्ड्रन शी हैव, 3. Mary Kom has won many national awards. Among them are the Arjuna Award in 2003, the Padma Shri in 2006, the Rajiv Gandhi Khel Ratna Award in 2009, and the Padma Bhushan in 2013. Mary Kom's autobiography Unbreakable described her journey towards making her dream come true. Magnificent Mary, as she is fondly known, has proved her to be an exceptional athlete. She is a wonderful human being and is as an inspiration for youngsters who want to take up boxing as a career. She has won many titles like Arjuna Award, Padma Shri Award, Rajiv Gandhi Award, etc. Okay, and her autobiography means her own biography. अपने जो उसके बारे में biography लिखा है book, वो है Unbreakable, और that describe her journey. Okay, journey of dream which she have seen. वो जो dream देखी थी उसे search करने के लिए ये ऑटोबायोग्राफी को लिखा है. ओके, एंड हर ड्रीम कम ट्रू, दैट इज एंड मैग्निफिशेंट मैरी. ओके, एंड शी इज फॉन्डली नोन.
वो क्या नाम से है, मैग्निफिशेंट मैरी, एंड शी इज वंडरफुल ह्यूमन बीइंग एंड इज एन इंस्पिरेशन फॉर यंगस्टर, फॉर जो बॉक्सिंग को अपने करियर बनाना चाहते हैं वो मैरी कॉम को अपना गाइड अपना गाइडेंस ले सकते हैं, या उसको एज अ इंस्पिरेशन मीन्स अ पर्सन हु मोटिवेट एंड इंस्पायर्स, वो एक मोटिवेशन के थ्रू भी ले सकते हैं। ओके, सो स्टूडेंट दिस इज फॉर ऑल टूडे इन दिस चैप्टर। दिस चैप्टर इज वॉज वेरी इंटरेस्टिंग। यू इफ यू हैव नोन बाय दिस वीडियो दैट इज वेल एंड गुड। यू रीड द चैप्टर वंस दैट विल बी मोर बेटर बिकॉज यू हैव लर्न द मोर स्पेलिंग्स एंड वॉट इज गिवन इन द चैप्टर यू मे नो बेटर। ओके, सो रीड द चैप्टर वंस एंड वॉच द वीडियो केयरफुली। ओके, थैंक यू एवरीवन।